पे देखिए बेंची हैं और यहाँ पे स्प्राइट बड़ा वाला आया है एकदम मस्त। और ये इसको क्या बोलते हैं पता नहीं। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और गाइस अभी सुबह का टाइम है, मैं पूजा कर चुकी हूँ और पीछे के साइड आ गई हूँ। जैसे आप लोगों को पता है कि मैं डेली ब्लॉग यहीं से स्टार्ट करती हूँ, बट आज थोड़ा सा डिफरेंट की हूँ, इधर से स्टार्ट की हूँ। और हल्का हल्का सा एकदम प्यारा सा हवा चल रहा है, धूप काफ़ी हो चुका है, मतलब अच्छा लग रहा है। कोयल की मीठी मीठी आवाज़ सुनाई दे रही है जो कि दिल को सुकून मिल रहा है। और इस समय तो आम का दिन आ रहा है ना, तो कोयल तो बोलती ही हैं। और ये हमारा ना यहाँ पे देखिए पपाया है ना, जो इसको भी ना सब चिड़िया खाते हैं, हम लोग छोड़ भी दिए हैं। खा लो कुछ आप लोग भी। तो अभी पूजा करके आ रही हूँ, अभी कुछ खाई पी नहीं हूँ, जा रही हूँ अभी खाने। तो देखते हैं क्या खाएंगे, दावा भी खाना है। तो चलिए चलते हैं रूम में और देखते हैं मम्मा क्या कर रही हैं। आ गई किचन में, ठीक है। और दिखाती हूँ मम्मा क्या कर रही हैं। यार ये लाइट की प्रॉब्लम इतनी होती है ना, क्या मैं बताऊँ। कोई बात नहीं। यहाँ पे मेरी मम्मा है और यहाँ पे देखिए रोटी बना के रख दी हैं और यहाँ पे चाय बनाने जा रही हैं, है ना मम्मी? अभी चाय पत्ती नहीं डाली हैं। गाइस अभी हम रूम में आ चुके हैं और मम्मा लेकर आई हैं रोटी सब्जी। तो मैं जा रही हूँ रोटी सब्जी खाने के। आप लोग को भी खाना है तो खा लीजिए। गाइस अभी शाम के 5:30 बजने वाले हैं और अभी मैं पीछे के साइड आई हूँ, लेकिन धूप इतना ज़ोर से लग रहा है ना कि उधर हिम्मत ही नहीं हो रहा है जाने का मेरा। थोड़ी देर पहले मैं पपीता काटी थी, पपाया, तो वही खाई हूँ। तो फिर सोची हूँ कि थोड़ा सा सुबह से ही ब्लॉगिंग नहीं की थी मैं, वही मैं थोड़ा सा बोली। फिर उसके बाद वीडियो शूट की, लाइव वगैरह आई, फिर उसके बाद ना थोड़ा सा आराम करने लगी। फिर ही नहीं हुआ कि फिर कैमरा उठाएं, एकदम मन नहीं कर रहा था। और कुछ होता भी है शूट करने के लिए गाइस तो अच्छा लगता है। डेली एक ही चीज़ दिखाना मुझे खुद अच्छा नहीं लगता है, क्या करूं। लेकिन कहीं जाएंगे तो वो भी ब्लॉग आएगा। बाल भी नहीं बनाए हैं, ऐसे कैसे हैं। आज कहीं जाना है तो थोड़ा बहुत हम शूट करेंगे ब्लॉग में, तो इसीलिए हम अभी मुँह नहीं धुले हैं, क्योंकि एक बार ही धुलेंगे, शाम को जाएंगे फिर आ जाएंगे तुरंत। अभी जा रहे हैं, थोड़ा सा सब में पानी डाल दे क्योंकि गर्मी बहुत लग रही है। पानी के वो ना पड़ने की वजह से देखिए सूख रहे हैं, तो सोच रहे हैं कि पानी पहले डाल दें सब पौधों में। तो चलिए आप लोग देख लीजिए, पहले पानी डाल लेते हैं फिर मिलते हैं। गाइस यहाँ पे शाम का समय हो गया है और बाल्टी में मैं पानी लेकर आई थी। केले के पेड़ में मैं पानी डाली हूँ, देख सकते हैं आप लोग कि पत्ता ना सूख गया है। इस समय इतना ज़्यादा गर्मी पड़ रहा है ना कि अगर पानी ना डालोगे तो पौधा पेड़ ना सूख जाएगा। तो इसलिए मैं डेली डाल देती हूँ। कभी अगर हिम्मत नहीं होता है, मन नहीं करता है, तो 1-2 दिन पर भी डाल देती हूँ। और यहाँ पर पपाया का पेड़ भी है, एलोवेरा, अनार सब है, तो सब में मैं डाली थी पानी। तो बहुत अच्छे से पानी डाल देना चाहिए डेली। सब में आप लोग देख लिए और मुंह भी धुल ली हूँ नॉर्मल पानी से। एकदम ठंडा ठंडा पानी आ रहा था, एकदम मस्त लग रहा था गाइस। और कोयल की मीठी मीठी आवाज़ आ रही है, अच्छा लग रहा है एकदम। तो फिर चलिए मिलेंगे बाद में। थक गई गाइस मैं तो, और एकदम शाम हो चुका है, आप देख सकते हैं सनसेट होने वाला है। तो चलिए अब वहाँ जाएंगे तो वहाँ पे कुछ शूट करने लायक रहेगा, तो ज़रूर मैं शूट करूँगी, आप लोग के साथ शेयर करूँगी। चलिए आज है गुरुवार, इसलिए येलो कपड़ा में आप लोग को मैं दिख रही हूँ और रेड दुपट्टा लगाई हूँ, ठीक है। और मैं पूजा करके आ गई हूँ, बहुत ज़्यादा थक गई हूँ गाइज। नेक्स्ट डे आज कैमरा उठा रही हूँ। कल बोली थी मैं कि जाएंगे मंदिर, अरे जाएंगे कहीं जाना है तो शेयर करूँगी, बट नहीं गए गाइज। बहुत ज़्यादा रात हो गया, इसकी वजह से मैं नहीं गई। बस दीदी गई थी ना, हम गए थे ना, मम्मी गई थी, तो इसलिए मैं शेयर नहीं कर पाई। आज मैं कैमरा उठा रही हूँ, हिम्मत भी नहीं होता है, सोचती हूँ क्या शूट करूँ और फिर थक भी जाती हूँ बहुत ज़्यादा ना गाइज, इसलिए। और धूप तो बहुत ज़्यादा हुआ है। जस्ट अभी पूजा करके आ रही हूँ, मेरा मुंह एकदम सूख गया है, पानी चाह रहा है मेरे को, तब जा रही हूँ पानी पीने के लिए। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिए, देखिए क्या कुछ होता है, मैं शेयर करूँगी, तो आप लोग ब्लॉग में ज़रूर बने रहिएगा और प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं। मैं आ गई रूम में और यहाँ देखो मेरा बेडशीट लगाना है, आज साथ लगा दूँगी, हिम्मत करा तो। कंफर्म नहीं बता रही हूँ, ठीक है, हिम्मत करेगा तो लगा दूँगी। बहुत दिन का उतारी हूँ लेकिन लगा नहीं रही हूँ। और देखो यहाँ पे मेरी दवा है और इसको अभी खाना बाकी है। 4 टाइम खाना है, 4 दवा है। ओ माय गॉड, अभी कुछ भी नहीं खाया है। और मेरी मम्मा यहाँ पे लेकर आ गई मेरे को पानी, बस पानी पियो। अच्छा, हनुमान जी का प्रसाद है और पानी जा रहे हैं पीने के लिए,
ठीक है। और मेरी मम्मा अभी नहाई नहीं है, हम नहा के पूजा कर लेते हैं, मम्मा नहाती भी नहीं है। इनका टाइम होता है शाम को नहाने। ठीक है, चलिए अब पानी पी लेते हैं तो फिर मिलते हैं। पानी और मधुकर बोलते हैं खा ली और पी ली। अब मैं जा रही हूँ, कुछ वीडियो का काम करना है वो कर लूँ, फिर उसके बाद आप लोगों से मिलेंगे। अब मुझे कोई आइडिया नहीं कि कब तक मिलेंगे, ठीक है। फ़ोन कब उठाएंगे मुझे नहीं पता, क्योंकि बहुत सारा काम करना अभी वीडियो का पेंडिंग में है। तो सब वीडियो जा रही हूँ करने, और अब वीडियो भी आज शूट करना है, तो फिर देखते हैं, ठीक है। हे गाइज, अभी शाम हो चुका है, जा रही हूँ दिया जलाने के लिए। और आज बहुत ज़्यादा माइंड डिस्टर्ब था, इस वजह से कैमरा उठाने का बिल्कुल मन नहीं हुआ गाइज, तो नहीं उठा पाई हूँ। और अभी ना फेस पे लगाई थी वो क्या बोलते हैं, गुलाब का पत्ता का जो होता है ना, रोज़ पेटल पाउडर, वो लगाई हूँ। और यहाँ पे देखिए पूरा रेड रेड सा हो गया है और कपड़ा भी भीग चुका है, तो वही फेस पे लगा ली हूँ। आज गुरुवार है, तो गुरुवार के दिन मैं फेस वॉश या तो फिर साबुन नहीं यूज करती हूँ, तो इसके लिए यही सब यूज कर लेती हूँ। और अभी जा रही हूँ पूजा करने के लिए, काफ़ी टाइम हो चुका है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए टाइम 6:27 हो गया है, तो अब चलेंगे दिया बत्ती करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे। आपको हम दिखा रहे हैं, ठीक है, कितना शाम हो चुका है। चलो आप लोग, तो गाइस देखिए यहाँ पे एकदम शाम हो गया है, और मम्मी को दिखा रहे मम्मी क्या कर रही है। आप लोगों को मौसम एकदम ठंडा हो गया, लेकिन आज हवा नहीं चल रहा था एकदम भी। अरे मुँह में बाल गया जी, कहते बाल था मेरे मुंह में। तो चलिए अब पूजा कर लेते हैं, फिर मिलेंगे आप लोगों से, ठीक है। बाल नहीं बनाई हूँ वैसे, कभी से आज बाल नहीं बनाने का मन किया, जैसे कि बोली हूँ आज थोड़ा सा डिस्टर्ब थी, इसके वजह से। यहाँ पे देखिए मम्मी है जो कि पूजा का सब धुल रही हैं। अब पूजा करने का टाइम हो गया ना, इसके लिए मम्मी धुल दी हैं दिया सब जलाने के लिए। और यहाँ पे मशीन चला चला के मम्मी, मशीन चलता ही नहीं हमारा, क्या हम बताएं गाइस। देखिए देखिए बस वैसे वैसे पानी आता है, एकदम हालत खराब है हमारा गर्मी के दिन में गाइस। अभी रात का समय है, और अभी ना कुछ आया है घर पे, छोटी सी मतलब स्प्राइट पार्टी होने जा रही है। तो चलिए आप लोग को हम दिखाते हैं क्या क्या है, ठीक है। सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर दें, और मेरा फेस को बिल्कुल माइंड मत करिएगा आप लोग, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए बहन जी हैं, और यहाँ पे देखिए नमकीन है, स्प्राइट बड़ा वाला आया है, तो ये पी रही हैं। थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम है, तो गाइस जी इग्नोर मारिएगा, क्योंकि एक ही लाइट है हमारे यहाँ पे लगा हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपकी ये भी है मूंग दाल, तो हमको डॉक्टर साहब मना किए हैं। यहाँ पे स्प्राइट हमारा रखा है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पी लेंगे, खा लेंगे। तो उतना ज़्यादा स्प्राइट भी है, कौन पिएगा, बहुत ज़्यादा है। चलिए चलते हैं, मम्मी को दिखाते हैं क्या कर रही हैं। मम्मी क्या कर रही हो जी? यहाँ पे देखिए आटा मम्मी सान दी हैं, मम्मी खाना बना रही हैं। और यहाँ पे रखी है दूध गर्म होने को, अभी खाना नहीं बना है गाइस।